हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल रिया इलेक्ट्रिक में। तो दोस्तों देख सकते हैं एक ये रूम हीटर हीट ब्लोअर कह सकते हैं। ये पीवीसी वाला है, प्लास्टिक बॉडी में। तो इसमें हुआ क्या है दोस्तों, ये इसमें से कुछ आवाज़ें आ रही हैं, जैसे कि हो सकता है फ़ैन की आवाज़ हो। तो इसमें एक आगे एलिमेंट लगा होता है और एक ब्लोअर लगा होता है जो इसके हीट को बाहर मतलब निकालता है। ऐसे करके इसका काम होता है दोस्तों, गर्म हवा फेंकता है। तो ये इसको चेक कैसे करें, पहली बात तो यही है। तो चेक करने का तरीका यही है, इसके प्लग को सीरीज में डाल लीजिए। तो जैसा कि दिख रहा होगा दोस्तों, ये सीरीज बल्ब है और मैं इसको सीरीज में डाल दिया। अभी ऑन स्विच ऑन था तो देख सकते हैं इंडिकेटर इसका जलने लगा, ग्लो कर रहा है इंडिकेटर। इसमें से दिख रहा होगा कुछ मतलब आवाज़ जैसे कर रहा है। तो चलिए इसको देखते हैं क्या हुआ है इसमें। दोस्तों इसको खोल लेते हैं। तो दोस्तों देखिए, 1 2 3 4 5 6 स्क्रू था इसमें, मैं खोल लिया हूँ। और देख सकते हैं हीट मतलब इतना हुआ कि पीवीसी इसका भी पीवीसी भी टहक गया है। और देखिए, तो इसका फैन है और ये हीटिंग एलिमेंट है। दोस्तों आवाज़ कहाँ से आ रहा है ये चेक करने के लिए फिर एक बार ऑन करना पड़ेगा। चलिए ऑन कर लेते हैं एक बार और। दोस्तों खोलने के बाद देख सकते हैं बिल्कुल मतलब कहीं भी आवाज़ नहीं है। सीरीज से मैं ऑन करके एक बार आपको दिखा देता हूँ। तो इससे लगता है कि ये कहीं ना कहीं बॉडी में टच कर रहा है, तभी ये आवाज़ कर रहा है। और बस यही देखना है ये बॉडी में कहाँ टच कर रहा है। तो दोस्तों देखने में यही लग रहा है कि ये जो इसका स्प्रिंग लगा हुआ है ऊपर में, ये स्प्रिंग बॉडी से टच कर रहा है और यही आवाज़ कर रहा है। तो ये देखिए स्प्रिंग मैं निकाल दिया हूँ और ये स्प्रिंग सिर्फ है ये ब्लोअर जो है, ब्लोअर को सेट करके इस शाफ्ट में इसको बस टाइट किया गया है कि ये ब्लोअर इसमें से निकले ना। और ये दबाव दे के रखता है इस पर फैन को। स्क्रू नहीं है, देख सकते हैं स्क्रू नहीं लगाया गया है। और ये क्या हुआ था कि थोड़ा ऊपर आके यहाँ बॉडी पे दोस्तों यहाँ देखिए रबड़ का भी आपको दिख रहा होगा, यहाँ रगड़ के चला, यहीं से आवाज़ आ रहा था। और देख सकते हैं इसमें थोड़ा ये देख सकते हैं काटन का जो होता है कि अपना कुछ धागा वागा लपट गया है इसमें शाफ्ट में। तो इसको साफ़ कर लेंगे, हल्का सा ऑयल डाल देंगे बुश में। और ये ब्लोअर मोटर है, देख सकते हैं कितना धागा मतलब इसमें लगा हुआ है। इसीलिए मैं फ़ैन को निकाला हूँ बाहर, थोड़ा साफ ऑफ करके बस ऑयल डाल देंगे। ऑयल डालने के बाद सेट कर देंगे। धागा निकाल दिया है हमने। और देखिए थोड़ा सा ऑयल डाल के फैन को जैसे था वैसे ही फिर बिठा लेना। देख सकते हैं एकदम आसानी से मतलब चला जा रहा है। और एक बार नचा चेक कर लेना है। उसके बाद जो स्प्रिंग लगा था इसमें, ये वाला स्प्रिंग, इसको अच्छे से मतलब बिठा देना है। इतने करने से आपकी फैन की मतलब कि आवाज़ एकदम जीरो हो जाएगी, सुनाई नहीं देगा कि हाँ कुछ चल रहा है। ये क्या हुआ था, स्प्रिंग चलते चलते ऊपर आ गया था बॉडी में, तो ये ऐसे ही फंसा है बस। देख सकते हैं मैं पूरा नीचे बैठा दिया हूँ, इसको पूरा टाइट करके नीचे ले जाकर बैठा देना है। अब ये हो गया फिक्स। अब इसको टाइट करके चेक करके आपको दिखा देते हैं। अब थोड़ा सा भी आवाज़ नहीं करेगा दोस्तों। दोस्तों देखिए टाइट हो गया है। अब मैं इसको ऑन करके दिखा रहा हूँ। तो देखिए सीरीज में ही मैं ऑन किया हूँ और देख सकते हैं बिल्कुल प्रॉपर तरीके से देख सकते हैं हवा मतलब आ रहा है, इससे हवा दे रहा है बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो इतना करके आप देख सकते हैं अंदर फैन दिख भी रहा होगा, लेकिन पता नहीं चलेगा, क्या पता आप लोगों को दिख रहा हो।
तो आवाज़ बिल्कुल नहीं है, इसलिए पता नहीं चल रहा है कि चल रहा है कि नहीं। वैसे देख सकते हैं फ़ैन अभी रुका, और जस्ट मैं पहले करके दिखा रहा हूँ तो देख सकते हैं फ़ैन चलने लगा। तो ऐसा करके आप मतलब कि इसका आवाज़ वाला प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। वही स्प्रिंग वाला प्रॉब्लम था जो ऊपर आकर टच कर रहा था। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा दोस्तों, और साथ ही साथ नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले दिन किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।